हेलो दोस्तों, हम आज के आपके लिए लेके आए हैं जियो का F211S मॉडल, जिसका जो है बटन काम नहीं कर रहा था, है ना। ये देखिए दोस्तों, हमने इसका बटन का जुगाड़ किया है। आपका ये जो पॉइंट है इसका जो बीच वाला, अगर ये शॉर्ट हो तो आपको सिंपली कैसे करना है, इसके ऊपर टेप लगा के, है ना, उसके ऊपर जम्पर लगा देना है। और आपका जैसे शॉर्ट ना हो तो यहाँ पे पॉइंट को शॉर्ट कर देना है, जिससे आपका जो ये बटन जो है काम करने लगेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और कुछ पूछना है तो कमेंट करें। धन्यवाद।